बाबू भैया अब तो मेरे से रहा ही नहीं जा रहा। अभी यार ये क्या हो गया? चंगू के बच्चे ये तूने क्या किया? साला पूरा माल गिरा दिया। अब हम लोग क्या पियेंगे? साला एक बूंद भी नहीं गिर रहा है। यार बाबू भैया इधर देखो हमें क्या मिला है। आज तो हम इसी से पेट भरने वाले हैं। चलो खाते हैं। यार चंगू ये कहीं जंगली पौधा हुआ तो लेने के देने पड़ जाएंगे। मैं जा रहा हूँ। यार बाबू भैया एक बार ट्राई करके तो देखो, मस्त लग रहा है खाने में। अबे ये तो बहुत ही टेस्टी है यार, सच में मजा आ रहा है खाने में। साले चंगू के बच्चे क्या खिला दिया साले, तेरी वजह से देख निकल भी नहीं रहा है कुछ। पार्ट 2 का वेट करो दोस्तों, जल्द आएगा।